माँ आपको पता है कुछ मेरे हेटर्स दोस्त है, उनके साथ मैंने एक वीडियो बनाई थी और उसमें उन लोगों ने मुझे धोखा दिया था और बोला था इस वीडियो पे इसका एक भी सब्सक्राइबर नहीं बढ़ेगा। और पता है उस पे कितने सब्सक्राइबर बढ़े? पूरे 10,000। माँ मेरे सब्सक्राइबर मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं, इन लोगों के आगे मुझे कभी नहीं गिरने देंगे। बस एक वीडियो बना लूं फिर मैं खा लूंगा खाना। आयुष भाई जैसा सोचे थे वीडियो पे कुछ भी नहीं इसको सपोर्ट मिलेगा, उसका उल्टा हुआ। साले को वीडियो पे बहुत सपोर्ट मिला। जॉर्ड भाई एक चीज बोलता हूँ इसकी वीडियो में, शायद इसके सब्सक्राइबर हम लोगों की साइड हो जाए। गाइस आप लोग चूतिया हो क्या? ऐसे बंदे को सपोर्ट कर